down a question now. A bus starting from rest, a bus starting from rest moves with a uniform acceleration. A bus start, this is page number for your information, page number 109. वहां पे दिए हुए हैं questions, answer नहीं दिए हुए हैं, solutions भी नहीं given. A bus starting from rest means u is zero. Moves with a uniform acceleration of 0.1 meter per second square. Moves with a uniform acceleration of 0.1 meter per second square for 2 minutes. For 2 minutes. ये आपकी क्लास का बच्चा नहीं काफी दिया है रे. What's his name? हाँ? For 2 minutes, find a part the speed acquired. Find a part the speed acquired and b part distance traveled. Speed acquired and distance traveled. Two things we are to do. चलिए अब आप बताओगे मुझे. Speed acquired मतलब final velocity v and distance मतलब s निकालना है. So which equation you will use first? To find v, which equation? क्या v minus u? बोलो. Stand up and then speak. क्या? v minus p over u. ये कौन सा formula? किसका formula है? Your first equation is v equal to u plus at. Sit down. आओ solve करो इसको. Put in the values. Solve this. नहीं नहीं कोई बात नहीं, यहाँ पे करवा दो. कम इतना time नहीं है हमारे पास. Who will solve here? आ जाओ. All of you solve in your copy. She is solving here. Then after that, start doing the next part also. Start doing the next part as well. Time को second में किया? नहीं ना किया, गलत हो गया. Time का unit minute दिया हुआ है, आपको second चाहिए. So you have to convert first. First write the formula, decide which formula. Then check the unit, then put the values. This is the sequence of steps that we follow to do the numerical problems. Yes, 12 meter per second. Then we write the answer with unit. So the final velocity is 12 meter per second. Who will find distance now? Acceleration. हाँ वो एक ही बात. यस यू कम एंड फाइंड डिस्टेंस. डिस्टेंस ट्रेवल्ड. कम हरी अप हरी अप. कम फास्ट. अरे इतना टाइम नहीं है. सो यू विल यूज एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेयर. ये जीरो हो गया. 120 हाफ 0.1 120 into 120. हाँ थर्ड भी कर सकते हैं. ट्वेल्व सिक्स 72 एंड 0. 720 मीटर आ गया. सो दिस इज आंसर. गॉट द सेम. 720 मीटर इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड. Write the next one now. Any doubt you can ask. कोई doubt है तो पहले पूछ लो. Okay. Next question. A train is traveling at a speed of
A train is traveling at a speed of 90 किलोमीटर पर आवर. दैट मीन्स दिस मस्ट बी यू. उसकी इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है. अ ट्रेन इज ट्रेवलिंग एट अ स्पीड ऑफ 90 किलोमीटर पर आवर. ब्रेक्स आर अप्लाइड सो एज टू प्रोड्यूस. ब्रेक्स आर अप्लाइड सो एज टू प्रोड्यूस अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ऑफ -0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. मीन्स रिटार्डेशन इज गिवेन so as to produce a uniform acceleration of -0.5 meter per second square. Sign also they have given. Find how far the train will go. How far matlab kitna distance travel karegi. Yes, you have to calculate. Find how far the train will go before coming to rest. It is coming to rest, that means final velocity is zero. Since it is coming to rest, that means final velocity is zero. So which equation you will use? Third, come and solve. So you have decided that you will use third equation. Now check the units. Your velocity is given in kilometer per hour. It should be in meter per second. How will you convert? Multiply with 5 by 18. You will multiply 90 with 5 by 18. So how much you are getting? 25 meters. Yes, 25 meter per second. Yes. So all other units are okay. Bas U ka unit theek nahi tha. So V aapka 0 hai. U is 25, uska square. Then 2, acceleration is also given. -0.5, then S. Yes. 0 ko chhod do, 0 chhod do. -25 × 25. Yes, 625 meter. उधर 2 × 0.5 तो 2 × 1/2 हो गया, वो तो कैंसिल हो गया ना, उधर 1 हो गया. माइनस माइनस कैंसिल आउट. तो 25 का स्क्वायर इज 625. आपका आंसर आ ठीक है, बस इसको लिख दो. सो -625 − 2 and 0.5 is 1/2 × S. माइनस माइनस भी कैंसिल कर दो तो एस आ गया आपका 625 मीटर. दिस इज योर आंसर. थर्ड क्वेश्चन ऑन पेज 110. थर्ड क्वेश्चन आफ्टर दिस. A trolley while going down an inclined plane. A trolley while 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 going down an inclined plane has an acceleration of 2 cm/s². Has an acceleration of 2 cm/s². What will be its velocity 3 seconds after the start? What will be its velocity 3 seconds after the start? अब यहां पे कोई इनिशियल वेलोसिटी नहीं गिवन है, इसका मतलब रेस्ट से ही स्टार्ट हो रही है, तो यू जीरो ले लो. Now which equation we can use here? Lavanya, which equation we can use here? Huh? Aap Lavanya? First equation, what is that? First equation kaun si hai? Are abhi humne use ki thi. Aap batao, Harshit, first equation of motion kaun si hai?
आप बताओ. यस, v इक्वल टू यू प्लस at. तीनों इक्वेशंस जब तक लर्न नहीं होंगे हम क्या करेंगे. नाउ पुट इन द वैल्यूज. सो फाइंड v, डायरेक्टली पुट इन द वैल्यूज. u जीरो है, ये टू. अब इसको भी मीटर पर सेकंड स्क्वायर में करना पड़ेगा. सो 1 सेंटीमीटर इज 100 मीटर डिवाइड बाय 100. तो ये हो गया 1/50, या पॉइंट्स में कर लो, दैट इज योर चॉइस. सो 1/50 एंड t इज 3. 3/50 मीटर पर सेकंड, कन्वर्ट दैट इनटू डेसिमल्स. कन्वर्टेड इनटू डेसिमल्स 0.00 कुछ आ जाएगा. पॉइंट 0.06 आ जाएगा. 0.06 मीटर पर सेकेंड. यस, यू लास्ट में. क्या नेम है आपका? ओके फाइन. फोर्थ क्वेश्चन. अ रेसिंग कार हैज अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. अ रेसिंग कार has a uniform acceleration of 4 meter per second square. A racing car has a uniform acceleration of 4 meter per second square. What distance will it cover? What distance will it cover in 10 seconds after start? What distance will it cover in 10 seconds after start? जब usually after start ऐसे लिखा होता है u zero ही होता है. Previous question में भी u zero ही था. So take u also to be zero. So you have to find s. Which equation of motion now we will use? First, we need to find. No need. एक ही equation से हो जाएगा. कौन सी equation से हो जाएगा? Yes, second equation, that is s equal to ut plus half at square. So we can solve this by using only one equation, s equal to ut plus half at square, because you can see s, u, a, t all are here. So just put in the values now. One most common mistake is ki hum jab zero se ye t ko multiply karte hai na, isko bache 10 likh dete hai. जबकि 0 × 10 इज 0, ये टर्म आपकी वैनिश हो जाएगी. सो हाफ ए टी स्क्वायर. सो दिस इज 0 + 200, दैट इज 200 मीटर. सो द डिस्टेंस कवर्ड इज 200 मीटर. फाइन. तो ऐसे प्रैक्टिस किया करो ना. वट एवर बुक यू आर हैविंग शुरू कर दिया करो उसको, उसके सारे क्वेश्चन ट्राई कर लिया करो. ऐसे न्यूमेरिकल्स होते हैं. ओके, नाउ फिफ्थ क्वेश्चन. यहां तक कोई पूछना हो कुछ? 200 मीटर. ओके, फिफ्थ क्वेश्चन. अ स्टोन इज थ्रोन in a vertically upward direction. A stone is thrown in a vertically upward direction with a velocity of 5 meter per second. With a velocity of 5 meter per second. ये u है, that means उसको ऊपर throw किया हमने 5 meter per second से. If acceleration of the stone during its motion is 10 meter per second square, if acceleration of the stone during its motion is 10 meter per second square in the downward direction, acceleration downward direction में 10 है, तो upward direction में -10 होगी. वैसे भी आप ये सोच लो कि अगर वर्टिकल मोशन है, इफ द बॉडी इज मूविंग डाउनवर्ड्स, इट इज फेवरेबल डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी, तो एक्सेलरेशन प्लस होगी. व्हेन इट इज मूविंग ऑपोजिट टू द ग्रेविटी, देन -10 होगी एक्सेलरेशन.
So they have made it clear in the numerical itself. In the downward direction, it is 10. In the upward direction, acceleration will become retardation. And you know, जब आप थ्रो करते हो तो स्पीड डिक्रीज होती जाती है, इस पॉइंट पे जीरो हो जाती है. सो दैट मीन्स इट इज स्टॉपिंग, इट इज रिटार्डिंग. आगे लिखिए, व्हाट विल बी द हाइट अटेन्ड बाय द स्टोन. व्हाट विल बी द हाइट अटेन्ड बाय द स्टोन एंड हाउ मच टाइम विल इट टेक टू रीच देयर. How much time will it take to reach there? तो कितना maximum कितना distance cover किया और कितना time लगा उसको वहां पहुंचने. हाँ तो ये देखिए, जब हमने इसको थ्रो किया ये यहाँ जाके रुक जाएगी एक मोमेंट के लिए, फिर वापिस आएगी. तो ऑलवेज रिमेंबर फॉर वर्टिकली अपवर्ड मोशन वी विल टेक वी जीरो, हम वी जीरो लेंगे हमेशा. तो ये भी लिख लो, वी भी जीरो आपको इसका मतलब गिवन ही. नाउ यू कैन यूज विच इक्वेशन, वी इक्वल टू यू प्लस एटी. फर्स्ट इक्वेशन टू फाइंड टाइम, फर्स्ट यूज फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, यूज वी इक्वल टू यू प्लस एटी फर्स्ट. यू ए माइनस टेन सी और वी जीरो. पहले ये कर लिया आपने, सो टी इज हाफ सेकेंड टाइम. इसको कितना लगा वहां पहुंचने में, हाफ सेकेंड. इज द टाइम क्लियर, हाउ वी कैलकुलेटेड द फर्स्ट पार्ट. अब एस के लिए इधर यू कैन यूज सेकेंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन, सब कुछ है बाकी हमारे पास. तो या तो सेकेंड यूज कर लो या थर्ड यूज कर लो. लवण्या आओ सॉल्व करो यहाँ पे, कम एंड सॉल्व हियर ओनली, यहीं पे चेक हो जाएगा. कितना आंसर आया, व्हाट्स द आंसर. हाँ क्या गड़बड़ हुई बताओ, आपका तो जीरो आ रहा है ना. ये देखो स्क्वायर नहीं किया ना टाइम को, ये एक प्रॉब्लम. सो डोंट फॉरगेट टू स्क्वायर टाइम in the calculations. Yes, this is another common mistake made by students. हाँ जी, third equation से भी करवा देते हैं. देखो पता क्या, आप जाओ चलो अपनी सीट पे. आपको एक चीज बताती हूँ कि आप इसको कैलकुलेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हो. लाइक 2.5 तो चलो ठीक है, माइनस प्लस माइनस माइनस यहीं पे लिख लो 5, और ये 0.5 का स्क्वायर था ना, हाफ का स्क्वायर ऐसे लिख लिया. 0.5 मतलब हाफ ही है ना वो, तो थोड़ी कैलकुलेशन सिंपल हो जाती है आपकी. 1/2 का स्क्वायर इज 4, आप कर सकते हो 5/4. तो 5/4 क्या हुआ, 1.2. ठीक है, सो एस इज 2.5 माइनस
1.2, so this is 1.3 meter. ये आंसर आ रहा है? ये नहीं आ रहा? ये आ रहा है? आप कह रहे नहीं आ रहा? यही है? चलो, so this is the distance covered 1.3 meter. Let us verify using third equation of motion. देखो सारे स्टेप्स में कहीं गड़बड़ तो नहीं है? यही है ना? बस ठीक है. Let us use third equation to find the same answer. V square minus u square equal to 2as. V is 0, u is 5, acceleration is minus 10, and s we want to find. So minus 25 is minus 20 into s. Minus gets cancelled, 25 by 20. 5 fours are 5 fives are. 5 by 4, 1.2 आया ये. अप्रोक्स नहीं, सेम आना चाहिए. अप्रोक्सीमेटली नहीं आना चाहिए, सेम ही आना चाहिए. यहाँ पे बट हम चाहे इससे करें उससे करें आंसर सेम आना चाहिए. इसका मतलब कुछ प्रॉब्लम है. टाइम हमारा ठीक है ना? v इक्वल टू u प्लस 18. टाइम ठीक है, हाफ आ गया. एक मिनट. u 5 है, t 1/2 है, एक्सेलरेशन माइनस 10 है, एंड दिस इज 1/4. ठीक है, 5/2 माइनस 5/4. अब तो सेम आ रहा है, सेम ही आ गया. अब तो क्या गड़बड़ हो रही? अब तो 1.2 ही आ रहा है, दोनों मेथड से सेम ही आ रहा है, तो उसमें क्या गलती हुई? नहीं, जैसे मर्जी लें, हमने राउंड ऑफ तो किया ही नहीं कहीं पे. जब राउंड ऑफ नहीं किया देन इट शुड बी द सेम. इसमें देखो क्या मिस्टेक हुई. u t माइनस हाफ a t स्क्वायर. या तो हाँ कि बोलो बोलो क्या बताओ क्या मिस्टेक है. दिस इज अ गुड ब्रेन एक्सरसाइज. इधर ओके 1.25, तो फिर ये 1.25 हो गया हमारा. एग्जैक्टली 1.25 ही आ रहा है. यस, नाउ द प्रॉब्लम इज सॉल्व. तो 2.5 माइनस 1.25 इज 1.21. तो दोनों जैसे मर्जी करो आपका आंसर सेम आना चाहिए. अप्रोक्सीमेटली नहीं, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम आएगा. ठीक है, मोर शॉर्ट एक्सरसाइजेस आर गिवन इन योर एनसीईआरटी. वहां से आप फर्दर प्रैक्टिस कर सकते हो. आई टेल यू द पेज नंबर. फोर्स की कल हमने कर ली थी, फोर्स की हमने कर ली थी कल. ये एक और छोटी सी एक्सरसाइज रहती है पेज 118 पे, पर वो कंसेप्चुअल ही है. पेज नंबर 118, क्वेश्चन नंबर 1. हाँ जी, हाँ मैं बता देती हूँ टाइम. विच ऑफ द फॉलोइंग हैज मोर इनर्शिया, अ रबर बॉल एंड अ स्टोन ऑफ सेम साइज. किसका किसका ज्यादा इनर्शिया होगा? रबर बॉल एंड अ स्टोन ऑफ सेम साइज. स्टोन वो हैवी होगा. और बी पार्ट अ बाइसिकल एंड अ ट्रेन. ट्रेन. सी पार्ट अ 5 रुपीज कॉइन एंड अ 1 रुपी कॉइन. 5 रुपीज कॉइन. Second, in the following example, try to identify number of times the velocity of ball changes. A football player kicks a football to another player of his team who kicks the football towards the goal. The goalkeeper of opposite team collects the football and kicks it towards a player of his own team. Also identify the agent applying the force in each case. क्या निकालना है आपको? Number of times the velocity of ball changes. कितने times ball की velocity change हुई?
तीन थ्री टाइम्स ही हो गया, और फोर्स कौन अप्लाई कर रहा है, पहले वन प्लेयर फिर दूसरा प्लेयर फिर गोलकीपर, वो एजेंट्स ऑफ फोर्स है यहाँ पे। एक्सप्लेन व्हाई सम ऑफ द लीव्स में गेट डिटैच फ्रॉम अ ट्री इफ वी विग्रसली शेक इट्स ब्रांचेस। ये तो हमने ऑलरेडी किया हुआ, इनर्शिया ऑफ रेस्ट, इनर्शिया ऑफ रेस्ट। व्हाई डू यू फॉल इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन व्हेन अ मूविंग बस, व्हेन अ मूविंग बस ब्रेक्स टू अ स्टॉप एंड फॉल बैकवर्ड व्हेन इट एक्सेलरेट्स फ्रॉम रेस्ट। इनर्शिया और रेस्ट के सारे एग्जाम्पल हमने किए हैं, तो ये वही है। यस ईशानी मैम, ऑन पेज नंबर 117 देयर इज अ बॉक्स गिवन अबाउट गैलीलियो गैलीली, डू वी हैव टू लर्न दैट? 117 क्या गिवन है? गैलीलियो गैलीली, यू जस्ट रीड दैट आउट, उसको बस रीड कर लो फॉर योर इंफॉर्मेशन। ओके मैम। ओके।